आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं यहाँ पर डॉलन्स कंपनी का टर्किश फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, जिसमें आपको बताते चलें कि जो हमारे पास वॉशर ये 40% सेविंग वाला इकलौता वॉशर है जो इस वक्त पाकिस्तान में डॉलन्स ने दिया है। जिसमें आपको इसकी स्पीड का बताते चलें कि इसके अंदर यहाँ पर आपको दिखाते चलेंगे कि ब्रेकिंग सिस्टम के साथ जो है यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा सारे ऑप्शन इसके अंदर। और यहाँ पे आपको बताते चलें कि इसके अंदर प्रो फैब्रिक ड्रम लगा हुआ है। ये ड्रम बेसिकली वो होता है जिसके अंदर आपको किसी किस्म का भी जो है वो कपड़ों में गुंजल नहीं पड़ने देता और आपके कपड़े जो है वो अच्छे धोता है। ये बेसिकली 12 केजी का ड्रम है, 12 केजी कैपेसिटी है। इस ड्रम की बिग साइज है। यहाँ पे डिटर्जेंट बॉक्स भी दिया गया है और उसके साथ साथ यहाँ पे बहुत खूबसूरत एलईडी पैनल दिया गया है। ये जो पैनल है आपको बताता चलूं कि ये बेसिकली अनब्रेकेबल पैनल है। ये मेरे पास पेचकस है स्टील का, ये पैनल कभी भी खराब नहीं होगा। और इसके बाद आपको बताता चलूं कि इसके पैनल की जो है वो ऑफिशियली 3 इयर्स की वारंटी है, जबकि मोटर्स की जो है वो 10 साल की वारंटी है। इसके अंदर 40% जो है वो आपकी बिजली की बचत है। ये यूपीएस पे भी चलती है, सोलर पे भी चलती है, वापडा पे भी चलती है, जनरेटर पे भी चलती है। और उसके साथ साथ यहाँ पे 150 वोल्टेज, जिन लोगों के इलाकों में या गाँव में या शहरों में या जिन लोगों के इलाकों में वोल्टेज कम आता है 220 से, तो पाकिस्तान की वाहिद मशीन है जो 150 वोल्टेज के ऊपर जो है वो काम कर सकती है बगैर किसी सप्लाई के। ट्रिपलेट वाटर वॉश जो है इसके साथ दिया गया है और इसके अंदर एक्सट्रीम एयर ड्राई की टेक्नोलॉजी भी दी गई है। बेसिकली टर्किश मॉडल है, डॉलन्स कंपनी का है, 12 केजी का वॉशर है। हाइड्रोलिक डोर के साथ आपको देखने को मिलेगा, बहुत खूबसूरत डिजाइन के साथ डॉलन्स कंपनी ने अपना ये जो टर्किश मॉडल है 12 केजी का ये मुतारिफ कराया है। उसमें आपको बताते चलें कि इसका जो ये टच पैनल है इसकी 3 साल की मुकम्मल वारंटी है और इसमें किसी किस्म का अगर अल्लाह ना करे आपको कोई प्रॉब्लम आ जाए तो ये रिप्लेसमेंट वारंटी देंगे। अदरवाइज तो इसमें किसी किस्म का कोई अभी तक प्रॉब्लम नहीं आया और ना आएगा, क्योंकि ये जो पैनल है ये वाटर प्रूफ है, इसमें किसी किस्म का पानी नहीं जा सकता और अनब्रेकेबल है, टूटता भी नहीं है। तो इसमें आपको बताते चलें कि इसके साथ हमारे पास यहाँ पर स्पिन रिंजिक वॉश के जो ऑप्शन है वो भी दिए गए हैं और उसके साथ साथ यहाँ पे प्रोग्राम में हमारे पास एयर ड्राई टेक्नोलॉजी का जो ऑप्शन है वो भी दिया गया है।